दोस्त ने नई कर लाया। भाई तो विक्की भाई कार कब लाया यार, भयंकर नई लग रही है। आज ही लाया यार तुम्हारी दुआ से। बस मेरी दुआ ही तो नहीं लग रही, नहीं तो कब का बर्बाद हो जाता। कार तो कार, चप्पल भी नहीं रहती साले के पास। तो विक्की भाई ठीक है, फिर मैं चलता हूँ। तुम्हारा कहीं से घुमा के ला देता हूँ यार। अरे नहीं यार, कहीं से नहीं आते, मैं चल रहा हूँ बस।